हाँ जी, स्वागत है थोड़ा थोड़े अपनी यूट्यूब चैनल जॉब अलर्ट्स बार जिद उपर। दोस्तों जेकर चैनल पर पहली बार विजिट किया साडे यूट्यूब चैनल जरूर सबसक्राइब कर लियो जी और नाल ही बैल आइकन भी दब लियो जी ताकि पंजाब दे विच निक्की मोटी भर्ती की अपडेट आए या फिर कोई रिजल्ट आए वो जानकारी समय सिर तुहानू मिल सके। दोस्तों हुण आपां वीडियो शुरू करते हैं जी। जी दोस्तों अज की भर्ती बारे आप गल करांगे जी। वाकई इंटरव्यू है जी, इहदा कोई भी एग्जाम वगैरह कुछ नहीं होएगा। सीधी जिहड़ा हैगा इंटरव्यू बेस्ड दे जिहड़ी कि सिलैक्शन होनी है जी, जिहदे विच श्रोमणी गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी श्री अमृतसर दे इंटरनेट विभाग लई हेठ लिखे स्टाफ की लोड़ है जी। इहदे विच जिहड़ी पोस्टां ने जी, दो पोस्टां ने गी, पहली सिस्टम एडमिनिस्ट्रेटर की पोस्ट है और दूजी कंप्यूटर प्रोग्रामर की पोस्ट है। दोनों जिहड़ी पोस्टां ने जी, टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज दो बनदी ने जी। ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਪਹਿਲੀ ਮੈਂਸ਼ਨ ਕੀਤਾ ਕਿ ਉਮੀਦਵਾਰ ਅੰਮ੍ਰਿਤਧਾਰੀ ਗੁਰਸਿੱਖ ਹੋਵੇ। ਚਾਹਵਨ ਉਮੀਦਵਾਰ ਆਪਣੇ ਅਸਲ ਦਸਤਾਵੇਜ਼ ਫੋਟੋ ਸਮੇਤ ਫੋਟੋ ਕਾਪੀ ਲੈ ਕੇ ਮਿਤੀ 26/8/2022 ਨੂੰ ਸਵੇਰੇ 11 ਵਜੇ ਦਫ਼ਤਰ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਕਮੇਟੀ ਸ਼੍ਰੀ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਵਿਖੇ ਇੰਟਰਵਿਊ ਲਈ ਪੁੱਜਣ। ਵਧੇਰੇ ਜਾਣਕਾਰੀ ਲਈ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਵੈਬਸਾਈਟ 'ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਜਾਣਕਾਰੀ ਲੈ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਦੋਸਤੋ ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਵਿਅਕਤੀ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਕੈਂਡੀਡੇਟ ਇਸ ਪੋਸਟ ਨੂੰ ਭਰਨ ਵਾਸਤੇ ਇੱਛਾ ਰੱਖਦਾ ਜੀ, ਤਾਂ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੀ ਜਿਹੜੀ ਹਦਾਇਤ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਦੀ, ਜਿਹੜਾ ਉਮੀਦਵਾਰ ਆ ਜੀ ਅੰਮ੍ਰਿਤਧਾਰੀ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਜੀ, ਗੁਰਸਿੱਖ ਹੋਵੇ। ਇਹ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਜਿਹੜੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਹਦਾਇਤ ਹੈ ਜੀ। ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਦੋਸਤੋ ਜੇਕਰ ਗੱਲ ਕਰ ਲਈਏ ਆਪਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਐਲੀਜੀਬਿਲਟੀ ਜਾਂ ਫਿਰ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਕੁਆਲੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਦੀ, ਤਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਜੀ, ਜੋ ਕਿ ਪਹਿਲੀ ਪੋਸਟ ਸੀ ਆਪਣੀ ਸਿਸਟਮ ਐਡਮਿਨਿਸਟ੍ਰੇਟਰ ਦੀ, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕੁਆਲੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਰੱਖੀ ਜੀ ਫਸਟ ਕਲਾਸ ਪਾਸ, ਐੱਮ ਟੈਕ, ਬੀ ਟੈਕ, ਐੱਮ ਐੱਸ ਸੀ, ਐੱਮ ਸੀ ਏ ਡਿਗਰੀ ਇਨ ਕੰਪਿਊਟਰ ਸਾਇੰਸ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਟੈਕਨੋਲੋਜੀ ਦੇ ਅੰਡਰ ਕਰੀ ਆ ਤੁਸੀਂ, ਅਤੇ ਨਾਲ ਹੀ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਹੈ ਜੀ ਆਈ ਟੀ ਸਿਸਟਮ ਵਿੱਚ, ਇਨਕਲੂਡਿਡ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ ਐਂਡ ਐਡਮਿਨਿਸਟ੍ਰੇਸ਼ਨ ਆਫ ਲਾਈਨਕਸ ਜਾਂ ਫਿਰ ਵਿੰਡੋ ਬੇਸਡ ਸਰਵਿਸ ਲੋਕਲੀ ਐਜ ਵੈਲ ਐਪ ਰਿਮੋਟਲੀ ਕਲਾਊਡ ਐਂਡ ਨੌਲੇਜ ਆਫ ਕੰਪਿਊਟਰ ਨੈਟਵਰਕ ਮੈਨੇਜਮੈਂਟ। ਅਗਰ ਜੇ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਦਾ ਤੁਹਾਡਾ ਕੋਈ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਹੈਗਾ, ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਪੋਸਟ ਨੂੰ ਭਰਨ ਵਾਸਤੇ ਐਲੀਜੀਬਲ ਹੋ ਜੀ। ਪਹਿਲੀ ਹਦਾਇਤ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਤੀ ਸੀ ਮੈਨੇ। ਅਤੇ ਜਿਹੜੀ ਦੂਜੀ ਪੋਸਟ ਹੈ ਜੀ ਕੰਪਿਊਟਰ ਓਪਰੇਟਰ ਦੀ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਬੀ ਟੈਕ, ਐੱਮ ਐੱਸ ਸੀ, ਐੱਮ ਸੀ ਏ ਡਿਗਰੀ ਇਨ ਕੰਪਿਊਟਰ ਸਾਇੰਸ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਟੈਕਨੋਲੋਜੀ ਦੇ ਅੰਡਰ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਕੀਤੀ ਹੈ ਜੀ ਫਸਟ ਕਲਾਸ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਪੋਸਟ ਨੂੰ ਭਰਨ ਵਾਸਤੇ ਐਲੀਜੀਬਲ ਹੋ ਜੀ। ਅਤੇ ਨਾਲ ਹੀ ਕੁਛ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਹੈ ਜੀ, ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਤੁਸੀਂ ਪੜ੍ਹ ਲਿਓ, ਨੌਲੇਜ ਆਫ HTML, CSS, JavaScript, ਨੈੱਟ, ASP, ਨੈੱਟ ਵਗੈਰਾ ਦੀ ਅਗਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨੌਲੇਜ ਵਗੈਰਾ ਹੈਗੀ ਆ, ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਪੋਸਟ ਨੂੰ ਭਰਨ ਵਾਸਤੇ ਐਲੀਜੀਬਲ ਹੋ ਜੀ। ਵਧੀਆ ਸੈਲਰੀ ਹੈ ਜੀ, ਸੈਲਰੀ ਕੋਈ ਘੱਟ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ, ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਸੈਲਰੀ ਹੈਗੀ। ਅਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿਹੜੇ ਕੈਂਡੀਡੇਟ ਨੇ ਭਰਨਾ ਜੀ ਇਸ ਫੋਰਮ ਨੂੰ, ਤਾਂ ਉਹ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਅੰਮ੍ਰਿਤਧਾਰੀ ਗੁਰਸਿੱਖ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਜੀ। ਅਤੇ ਕੈਂਡੀਡੇਟ ਕੋਲ ਸਾਰੇ ਓਰੀਜਨਲ ਸਰਟੀਫਿਕੇਟ ਅਤੇ ਨਾਲ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਫੋਟੋ ਕਾਪੀ ਅਤੇ ਨਾਲ ਹੀ 2 ਪਾਸਪੋਰਟ ਸਾਈਜ਼ ਦੀ ਬਿਲਕੁਲ ਤਾਜ਼ੀ ਤਾਜ਼ੀਆਂ ਫੋਟੋ ਕਾਪੀਆਂ ਫੋਟੋਜ਼ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀਆਂ ਨੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ। ਅਤੇ ਜਿਹੜੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਸੈਲਰੀ ਦਿੱਤੀ ਜਾਵੇਗੀ, ਜੋ ਇੰਟਰਵਿਊ ਦੇ ਟਾਈਮ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਦਿੱਤੀ ਜਾਵੇਗੀ ਕਿੰਨੀ ਸੈਲਰੀ ਦਿੱਤੀ ਜਾਵੇਗੀ ਤੁਹਾਨੂੰ। ਅਤੇ ਦੋਸਤੋ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਪਹਿਲੀ ਮੈਂਸ਼ਨ ਕਰਤਾ ਕਿ ਨੋ TADA ਵਿਲ ਬੀ ਪੇਡ ਟੂ ਕੈਂਡੀਡੇਟਸ, ਇਹਨਾਂ ਕਿ ਟਰੈਵਲਿੰਗ ਅਲਾਉਂਸ ਵਗੈਰਾ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਖਰਚਾ ਪਾਣੀ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ ਜਾਵੇਗਾ, ਜਿਹਨਾਂ ਨੇ ਪਹਿਲੀ ਦੱਸਤਾ ਜੀ। ਅਤੇ ਆਲ ਰਾਈਟ ਟੂ ਕੈਂਸਲ ਪੋਸਟਪੋਨ ਦਾ ਇੰਟਰਵਿਊ ਆਰ ਰਿਵਰਸ ਵਿਦ ਦਾ ਸੈਕਟਰੀ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਕਮੇਟੀ ਸ਼੍ਰੀ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਵਿਖੇ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਜੀ ਇਹ। ਅਤੇ ਜਿਹੜੀ ਮੰਨ ਕੇ ਚੱਲੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਕੈਂਸਲ ਵਗੈਰਾ ਜਾਂ ਪੋਸਟਪੋਨ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਵੀ ਥੋੜ੍ਹੀ ਮੋਟੀ ਕੋਈ ਦਿੱਕਤ ਆਉਂਦੀ ਆ, ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਵੈਬਸਾਈਟ ਵਗੈਰਾ ਦੇ ਉੱਪਰ ਜਾ ਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਏਗਾ ਜੀ। ਇਹੀ ਕੁਛ ਸੀ ਅੱਜ ਦੀ ਵੀਡੀਓ ਵਾਸਤੇ। ਅਤੇ ਦੋਸਤੋ ਸਾਡੇ ਯੂਟਿਊਬ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰ ਲਿਓ ਜੀ, ਤਾਂ ਜੋ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਗੇ ਜਿਹੜੀ ਭਰਤੀ ਆਵੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਇਮੀਡੀਏਟ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲ ਸਕੇ ਜੀ। ਹਾਂਜੀ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਥੋੜ੍ਹਾ ਤੁਹਾਡੇ ਆਪਣੀ ਯੂਟਿਊਬ ਚੈਨਲ ਜੋਬ ਅਲਰਟਸ ਬਾਰ ਜਿੱਦ ਉੱਪਰ। ਦੋਸਤੋ ਜੇਕਰ ਚੈਨਲ 'ਤੇ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਵਿਜ਼ਿਟ ਕੀਤਾ ਸਾਡੇ ਯੂਟਿਊਬ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰ ਲਿਓ ਜੀ ਅਤੇ ਨਾਲ ਹੀ ਬੈੱਲ ਆਈਕਨ ਨੂੰ ਵੀ ਦੱਬ ਲਿਓ ਜੀ ਤਾਂ ਜੋ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਿੱਕੀ ਮੋਟੀ ਭਰਤੀ ਦੀ ਅਪਡੇਟ ਆਵੇ ਜਾਂ ਫਿਰ ਕੋਈ ਰਿਜ਼ਲਟ ਆਵੇ ਉਹਦੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਸਮੇਂ ਸਿਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲ ਸਕੇ। ਦੋਸਤੋ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਵੀਡੀਓ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜੀ। ਜੀ ਦੋਸਤੋ ਅੱਜ ਦੀ ਭਰਤੀ ਬਾਰੇ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ ਜੀ। ਵਾਕਈ ਇੰਟਰਵਿਊ ਹੈ ਜੀ, ਇਹਦਾ ਕੋਈ ਵੀ ਐਗਜ਼ਾਮ ਵਗੈਰਾ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗਾ। ਸਿੱਧੀ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਇੰਟਰਵਿਊ ਬੇਸਡ ਦੇ ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਸਿਲੈਕਸ਼ਨ ਹੋਣੀ ਹੈ ਜੀ, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਕਮੇਟੀ ਸ਼੍ਰੀ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਦੇ ਇੰਟਰਨੈਟ ਵਿਭਾਗ ਲਈ ਹੇਠ ਲਿਖੇ ਸਟਾਫ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ ਜੀ। ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਪੋਸਟਾਂ ਨੇ ਜੀ, ਦੋ ਪੋਸਟਾਂ ਨੇਗੀਆਂ,
पहली सिस्टम एडमिनिस्ट्रेटर की पोस्ट है और दूजी कंप्यूटर प्रोग्रामर की पोस्ट है। दोनों जी पोस्टा ने जी टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज दो बन दी ने जी। इन्होंने पहली मैनशन किया कि उम्मीदवार अमृतधारी गुरसिख होवे, चाहवन उम्मीदवार अपने असल दस्तावेज फोटो समेत फोटो कॉपी लैके मिति 26/8/2022 सवेरे 11 बजे दफ्तर श्री गुरुद्वारा प्रबंध कमेटी श्री अमृतसर विखे इंटरव्यू लई पुजन। वधेरे जानकारी लई इन्हां दी वैबसाइट ते जाके जानकारी लै सकदे हो। दोस्तों जिहड़े भी व्यक्ति जिहड़ा भी कैंडीडेट इस पोस्ट नूं भरन वास्ते इच्छा रखदा जी, तो सब तो पहली जिहड़ी हदायत है इन्हां दी, जिहड़ा उम्मीदवार आ जी अमृतधारी होना चाहीदा जी, गुरसिख होवे। इह सब तो वड्डी जिहड़ी इन्हां दी हदायत है जी। इस तों बाद दोस्तों जेकर गल कर लिया आपां इन्हां दी एलिजिबिलिटी या फिर एजुकेशन क्वालिफिकेशन की, तो इन्हां दी तुसीं देख सकदे हो जी, जो कि पहली पोस्ट सी अपनी सिस्टम एडमिनिस्ट्रेटर की, जिदे विच कि इन्होंने क्वालिफिकेशन रखी जी फर्स्ट क्लास पास एम टैक बी टैक एम एस सी एम सी ए डिग्री इन कंप्यूटर साइंस इनफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के अंडर करी आ तुसीं, ते नाल ही थोड़े कोल एक्सपीरियंस है जी आई टी सिस्टम विच इनकलूडेड डिवेलपमेंट एंड एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ लाइनेक्स या फिर विंडो बेस्ड सर्विस लोकली एज वैल एप रिमोटली क्लाउड एंड नॉलेज ऑफ कंप्यूटर नैटवर्क मैनेजमेंट। अगर जे इन्हें को इन्हें थोड़ा कोई भी थोड़े को एक्सपीरियंस है तो इस पोस्ट में भरने वास्ते एलिजिबल हो जी। पहली हदायत थोनों दसती सी मैंने। जी दूजी पोस्ट है जी कंप्यूटर ओपरेटर की, ये अगर तुसी बी टैक एम एस सी एम सी ए डिग्री इन कंप्यूटर साइंस इनफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के अंडर अगर तुसी कीती है जी फस्ट क्लास के, इस पोस्ट में भरने वास्ते एलिजिबल हो जी। नाल ही कुछ इन्हों का एक्सपीरियंस है जी, एक्सपीरियंस तुसी पढ़ लियो, नॉलेज ऑफ एच टी एम एल सी एस एस जावास्क्रिप्ट नैट ए एस एफ नैट वगैरह की अगर थोड़ी नॉलेज वगैरह हैगी है तो तुम इस पोस्ट में भरने वास्ते एलिजिबल हो जी। वधिया सैलरी है जी, सैलरी कोई घट नहीं हैगी, बहुत वधिया सैलरी हैगी। उस तो बाद जिहड़े कैंडीडेट ने भरना जी इस फॉर्म में, तो वह सब तो पहला अमृतधारी गुरसिख होना चाहिए जी। कैंडीडेट को सारे ओरिजिनल सर्टिफिकेट और नाल ही उन्हां दी फोटोकॉपी और नाल ही दो पासपोर्ट साइज की बिल्कुल ताज़ी ताज़िया फोटोकॉपियां फोटोज होनी चाहिए ने थोड़े को। जी इन्हां दी सैलरी दी जाएगी जो इंटरव्यू के टाइम थोनू दस दी जाएगी किन्नी सैलरी दी जाएगी थोनू। दोस्तों इन्होंने पहली मैनशन करता कि नो टी ए डी ए विल बी पेड टू कैंडीडेट्स, एंड कि ट्रैवलिंग अलाउंस वगैरह जिहड़ा थोनू खर्चा पानी नहीं दिता जाएगा जिन्होंने पहली दसता जी। ऑल राइट टू कैंसल पोस्टपोन द इंटरव्यू आर रिवर्स विद द सैक्रटरी श्रोमणी गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी श्री अमृतसर विखे जिहड़ा हैगा जी। ये तो जी मन के चलो थोड़े भी कैंसल वगैरह या पोस्टपोन की जी भी थोड़ी मोटी कोई दिक्कत आँदी है तो थोनू इन्हों की वैबसाइट वगैरह के उपर जाके थोड़ा पता लग जाएगा जी। यही कुछ अज की वीडियो वास्ते। दोस्तों साढ़े यूट्यूब चैनल में जरूर सबसक्राइब कर लो जी, तो पंजाब दे विच अगे जी भर्ती आवे थोनू भी इमीडिएट थोनू मिल सके जी। हाँ जी स्वागत है थोड़ा थोड़े अपनी यूट्यूब चैनल जॉब अलर्ट्स बार जिद उपर। दोस्तों जेकर चैनल पर पहली बार विजिट किया साढ़े यूट्यूब चैनल जरूर सबसक्राइब कर लियो जी, और नाल ही बैल आइकन भी दब लियो जी, तो पंजाब दे विच निक्की मोटी भर्ती की अपडेट आए या फिर कोई रिजल्ट आए वो जानकारी समय सिर तुहानू मिल सके। दोस्तों हुण आपां वीडियो शुरू करदे आ जी। जी दोस्तों अज की भर्ती बारे आप गल करांगे जी, वाकई इंटरव्यू है जी, इहदा कोई भी एग्जाम वगैरह कुछ नहीं होएगा, सीधी जिहड़ा हैगा इंटरव्यू बेस्ड दे जिहड़ी कि सिलैक्शन होनी है जी, जिहदे विच श्रोमणी गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी श्री अमृतसर दे इंटरनेट विभाग लई हेठ लिखे स्टाफ की लोड़ है जी। ये जिहड़ी पोस्टा ने जी दो पोस्टा ने गी, पहली सिस्टम एडमिनिस्ट्रेटर की पोस्ट है और दूजी कंप्यूटर प्रोग्रामर की पोस्ट है। दोनों जी पोस्टा ने जी टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज दो बन दी ने जी। इन्होंने पहली मैनशन किया कि उम्मीदवार अमृतधारी गुरसिख होवे, चाहवन उम्मीदवार अपने असल दस्तावेज फोटो समेत फोटो कॉपी लैके मिति 26/8/2022 सवेरे 11 बजे दफ्तर श्री गुरुद्वारा प्रबंध कमेटी श्री अमृतसर विखे इंटरव्यू लई पुजन। वधेरे जानकारी लई इन्हां दी वैबसाइट ते जाके जानकारी लै सकदे हो। दोस्तों जिहड़े भी व्यक्ति जिहड़ा भी कैंडीडेट इस पोस्ट नूं भरन वास्ते इच्छा रखदा जी, तो सब तो पहली जिहड़ी हदायत है इन्हां दी, जिहड़ा उम्मीदवार आ जी अमृतधारी होना चाहिए जी,
गुरसिख होवे। ये सब तो बड़ी जड़ी इन्हां दी हदायत है जी। इस तो बाद दोस्तों जेकर गल कर लिया आपां इन्हां दी एलिजिबिलिटी या फिर एजुकेशन क्वालिफिकेशन की, तो इन्हां दे तुसीं देख सकते हो जी जो कि पहली पोस्ट सी अपनी सिस्टम एडमिनिस्ट्रेटर की, जिदे विच कि इन्हां ने क्वालिफिकेशन रखी जी फस्ट क्लास पास एम टैक बी टैक एम एस सी एम सी ए डिग्री इन कंप्यूटर साइंस इनफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के अंडर करी आ तुसीं, ते नाल ही थोड़े कोल एक्सपीरियंस है जी आई टी सिस्टम विच इनकलूडेड डिवेलपमेंट एंड एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ लाइनक्स या फिर विंडो बेस्ड सर्विस लोकली एज वैल एज रिमोटली क्लाउड एंड नॉलेज ऑफ कंप्यूटर नैटवर्क मैनेजमेंट। अगर जे इन्हें को इन्हें थोड़ा कोई भी थोड़े को एक्सपीरियंस हैगा तो इस पोस्ट में भरने वास्त एलीजिबल हो जी। पहली हदायत थोड़ा दसती सी मैंने, जी दूजी पोस्ट है जी कंप्यूटर ऑपरेटर की, ये अगर तुम बी टैक एम एस सी एम सी ए डिग्री इन कंप्यूटर साइंस इनफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के अंडर अगर तुम्हें की है जी फस्ट क्लास के इस पोस्ट में भरने वास्त एलीजिबल हो जी। और कुछ इन्हों का एक्सपीरियंस है जी, एक्सपीरियंस तुम पढ़ लियो, नॉलेज ऑफ एच टी एम एल सी एस एस जावास्क्रिप्ट नैट ए एस एफ नैट वगैरह की अगर थोड़ी नॉलेज वगैरह हैगी है इस पोस्ट में भरने वास्ते एलीजिबल हो जी। वधिया सैलरी है जी, सैलरी कोई घट नहीं हैगी, बहुत वधिया सैलरी हैगी। उस तो बाद जिहड़े कैंडीडेट ने भरना जी इस फॉर्म में, तो वह सब तो पहला अमृतधारी गुरसिख होना चाहिए जी। कैंडीडेट को सारे ओरिजिनल सर्टिफिकेट और नाल ही उन्हां दी फोटोकॉपी और नाल ही दो पासपोर्ट साइज की बिल्कुल ताज़ी ताज़िया फोटोकॉपियां फोटोज़ होनी चाहिए ने थोड़े कोल। जिहड़ी इन्हां दी सैलरी दित्ती जाएगी जो इंटरव्यू दे टाइम तुहानूं दस दित्ती जाएगी कितनी सैलरी दित्ती जाएगी तुहानूं। दोस्तों इन्होंने पहली मैनशन करता कि नो टी ए डी ए विल बी पेड टू कैंडीडेट्स, एंड कि ट्रैवलिंग अलाउंस वगैरह जिहड़ा थोनू खर्चा पानी नहीं दिता जाएगा जी, पहली दसता जी। ऑल राइट टू कैंसल पोस्टपोन द इंटरव्यू आर रिवर्स विद द सैक्रटरी श्रोमणी गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी श्री अमृतसर विखे जिहड़ा हैगा जी। ये तो जी मन के चलो थोड़े भी कैंसल वगैरह या पोस्टपोन की जी भी थोड़ी मोटी कोई दिक्कत आती है तो थोनू इन्हों की वैबसाइट वगैरह के उपर जाके पता लग जाएगा जी। यही कुछ अज की वीडियो वास्ते। दोस्तों साढ़े यूट्यूब चैनल में जरूर सबसक्राइब कर लो जी, तो पंजाब दे विच अगे जी भर्ती आवे तुहानू इमीडिएट तुहानू मिल सके जी। हाँ जी, स्वागत है जी थोड़ा थोड़े अपनी यूट्यूब चैनल जॉब अलर्ट्स बार जिद उपर। दोस्तों जेकर चैनल पर पहली बार विजिट किया साडे यूट्यूब चैनल जरूर सबसक्राइब कर लियो जी, और नाल ही बैल आइकन भी दब लियो जी, तो पंजाब दे विच निक्की मोटी भर्ती की अपडेट आए या फिर कोई रिजल्ट आए वो जानकारी समय सिर तुहानू मिल सके। दोस्तों हुण आपां वीडियो शुरू करते हैं जी। जी दोस्तों अज की भर्ती बारे आप गल करांगे जी, वाकिन इंटरव्यू है जी, इहदा कोई भी एग्जाम वगैरह कुछ नहीं होएगा, सीधी जिहड़ा है इंटरव्यू बेस्ड दे जिहड़ी कि सिलैक्शन होनी है जी, जिहदे विच श्रोमणी गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी श्री अमृतसर दे इंटरनेट विभाग लई हेठ लिखे स्टाफ की लोड़ है जी। ये जी पोस्टा ने जी दो पोस्टा ने गी, पहली सिस्टम एडमिनिस्ट्रेटर की पोस्ट है और दूजी कंप्यूटर प्रोग्रामर की पोस्ट है, दोनों जी पोस्टा ने जी टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी दो बनती ने जी। इन्होंने पहली मैनशन किया कि उम्मीदवार अमृतधारी गुरसिख होवे, चाहवन उम्मीदवार अपने असल दस्तावेज फोटो समेत फोटो कॉपी लैके मिति 26/8/2022 सवेरे 11 बजे दफ्तर श्री गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी श्री अमृतसर विखे इंटरव्यू लई पुजन, वधेरे जानकारी लई इन्हां दी वैबसाइट ते जाके जानकारी लै सकदे हो। दोस्तों जिहड़े भी व्यक्ति जिहड़ा भी कैंडीडेट इस पोस्ट नूं भरन वास्ते इच्छा रखदा जी, तो सब तो पहली जिहड़ी हदायत है इन्हां दी जिहड़ा उम्मीदवार है जी अमृतधारी होना चाहिए जी, गुरसिख होवे। ये सब तो वड्डी जिहड़ी इन्हां दी हदायत है जी। इस तो बाद दोस्तों जेकर गल कर लिया आपां इन्हां दी एलिजिबिलिटी या फिर एजुकेशन क्वालिफिकेशन की, तो इन्हां दे तुसीं देख सकते हो जी जो कि पहली पोस्ट सी अपनी सिस्टम एडमिनिस्ट्रेटर की, जिदे विच कि इन्हां ने क्वालिफिकेशन रखी जी फस्ट क्लास पास एम टैक बी टैक एम एस सी एम सी ए डिग्री इन कंप्यूटर साइंस इनफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के अंडर करी आ तुसीं, ते नाल ही थोड़े कोल एक्सपीरियंस है जी आई टी सिस्टम विच इनकलूडेड डिवेलपमेंट एंड एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ लाइनक्स या फिर विंडो बेस्ड सर्विस लोकली एज वैल एज रिमोटली क्लाउड
एंड नॉलेज ऑफ कंप्यूटर नैटवर्क मैनेजमेंट। अगर जे इन को इन्हें थोड़ा कोई भी थोड़े को एक्सपीरियंस है तो इस पोस्ट में भरने वास्तव एलीजिबल हो जी। पहली हदायत थोड़ा दसती सी मैंने, और जी दूजी पोस्ट है जी कंप्यूटर ऑपरेटर की, ये अगर तुम बीटेक MSc MCA डिग्री इन कंप्यूटर साइंस इनफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के अंडर अगर तुम्हें की है जी फस्ट क्लास के इस पोस्ट में भरने वास्तव एलीजिबल हो जी। और ही कुछ इन्हों का एक्सपीरियंस है जी, एक्सपीरियंस तुम पढ़ लियो, नॉलेज ऑफ HTML CSS JavaScript नैट ASP नैट वगैरह की अगर थोड़ी नॉलेज वगैरह हैगी तो इस पोस्ट में भरने वास्ते एलीजिबल हो जी। वधिया सैलरी है जी, सैलरी कोई घट नहीं हैगी, बहुत वधिया सैलरी हैगी। उस तो बाद जिहड़े कैंडीडेट ने भरना जी इस फॉर्म नूं, तां उह सब तो पहला अमृतधारी गुरसिख होना चाहिए जी। कैंडीडेट कोल सारे ओरिजिनल सर्टिफिकेट अते नाल ही उन्हां दी फोटोकॉपी अते नाल ही दो पासपोर्ट साइज़ दी बिल्कुल ताज़ी ताज़ी फोटोकॉपियां फोटोज़ होनी चाहिए ने थोड़े कोल। जिहड़ी इन्हां दी सैलरी दित्ती जाएगी जो इंटरव्यू दे टाइम तुहानूं दस दित्ती जाएगी किन्नी सैलरी दित्ती जाएगी तुहानूं। दोस्तों इन्होंने पहली मैनशन करता कि नो TADA विल बी पेड टू कैंडीडेट्स, एंड ट्रैवलिंग अलाउंस वगैरह जिहड़ा थोनू खर्चा पानी नहीं दिता जाएगा जी, इन्होंने पहली दसता जी। ऑल राइट टू कैंसल पोस्टपोन द इंटरव्यू आर रिवर्स विद द सैक्रटरी श्रोमणी गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी श्री अमृतसर विखे जिहड़ा हैगा जी। ये तो जी मान के चलो थोड़े भी कैंसल वगैरह या पोस्टपोन की जी भी थोड़ी मोटी कोई दिक्कत आती है तो थोनू इन्हों की वैबसाइट वगैरह के उपर जाके थोड़ा पता लग जाएगा जी। यही कुछ अज की वीडियो वास्ते। अते दोस्तों साडे यूट्यूब चैनल नूं जरूर सबसक्राइब कर लियो जी, तां जो पंजाब दे विच अगे जिहड़ी भर्ती आवे तुहानूं इमीडिएट तुहानूं मिल सके जी। हाँ जी, स्वागत है जी थोड़ा थोड़े अपनी यूट्यूब चैनल जॉब अलर्ट्स बार जिद उपर। दोस्तों जेकर चैनल ते पहली बार विजिट किया साडे यूट्यूब चैनल जरूर सबसक्राइब कर लियो जी, अते नाल ही बैल आइकन भी दब लियो जी, तां जो पंजाब दे विच निक्की मोटी भर्ती दी अपडेट आवे या फिर कोई रिजल्ट आवे उहदी जानकारी समय सिर तुहानूं मिल सके। दोस्तों हुण आपां वीडियो शुरू करदे हां जी। जी दोस्तों अज दी भर्ती बारे आपां गल करांगे जी, वाक इन इंटरव्यू है जी, इहदा कोई भी एग्जाम वगैरह कुछ नहीं होएगा, सीधी जिहड़ा हैगा इंटरव्यू बेस्ड दे जिहड़ी कि सिलैक्शन होनी है जी, जिहदे विच श्रोमणी गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी श्री अमृतसर दे इंटरनेट विभाग लई हेठ लिखे स्टाफ की लोड़ है जी। ये जी पोस्टा ने जी दो पोस्टा ने जी, पहली सिस्टम एडमिनिस्ट्रेटर की पोस्ट है और दूजी कंप्यूटर प्रोग्रामर की पोस्ट है, दोनों जी पोस्टा ने जी टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी दो बनती ने जी। इन्होंने पहली मैनशन किया कि उम्मीदवार अमृतधारी गुरसिख होवे, चाहवन उम्मीदवार अपने असल दस्तावेज फोटो समेत फोटो कॉपी लैके मिति 26/8/2022 सवेरे 11 बजे दफ्तर श्री गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी श्री अमृतसर विखे इंटरव्यू लई पुजन, वधेरे जानकारी लई इन्हां दी वैबसाइट जाके जानकारी लै सकदे हो। दोस्तों जिहड़े भी व्यक्ति जिहड़ा भी कैंडीडेट इस पोस्ट नूं भरन वास्ते इच्छा रखदा जी, तो सब तो पहली जिहड़ी हदायत है इन्हां दी, जिहड़ा उम्मीदवार है जी अमृतधारी होना चाहिए जी, गुरसिख होवे, ये सब तो वड्डी जिहड़ी इन्हां दी हदायत है जी। इस तों बाद दोस्तों जेकर गल कर लिया आपां इन्हां दी एलिजिबिलिटी या फिर एजुकेशन क्वालिफिकेशन दी, तां इन्हां दे तुसीं देख सकदे हो जी, जो कि पहली पोस्ट सी अपनी सिस्टम एडमिनिस्ट्रेटर दी, जिहदे विच कि इन्हां ने क्वालिफिकेशन रखी जी फस्ट क्लास पास MTech BTech MSc MCA डिग्री इन कंप्यूटर साइंस इनफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी दे अंडर करी आ तुसीं, ते नाल ही तुहाडे कोल एक्सपीरियंस है जी IT सिस्टम विच इनकलूडेड डिवेलपमेंट एंड एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ लाइनक्स या फिर विंडो बेस्ड सर्विस लोकली एज वैल एज रिमोटली क्लाउड एंड नॉलेज ऑफ कंप्यूटर नैटवर्क मैनेजमेंट। अगर जे इन्हें थोड़ा कोई भी थोड़े को एक्सपीरियंस है तो इस पोस्ट में भरने वास्तव एलीजिबल हो जी। पहली हदायत थोड़ा दसती सी मैंने, और जी दूजी पोस्ट है जी कंप्यूटर ऑपरेटर की, ये अगर तुम बीटेक MSc MCA डिग्री इन कंप्यूटर साइंस इनफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के अंडर अगर तुम्हें की है जी फस्ट क्लास के, इस पोस्ट में भरने वास्तव एलीजिबल हो जी। और ही कुछ इन्हों का एक्सपीरियंस है जी, एक्सपीरियंस तुम पढ़ लियो, नॉलेज ऑफ HTML CSS JavaScript नैट ASP नैट वगैरह की अगर थोड़ी नॉलेज वगैरह हैगी इस पोस्ट में भरने वास्ते एलीजिबल हो जी। वधिया सैलरी है जी, सैलरी कोई घट नहीं हैगी, बहुत वधिया सैलरी हैगी।
ਅਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿਹੜੇ ਕੈਂਡੀਡੇਟ ਨੇ ਭਰਨਾ ਜੀ ਇਸ ਫੋਰਮ ਨੂੰ, ਤਾਂ ਉਹ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਅੰਮ੍ਰਿਤਧਾਰੀ ਗੁਰਸਿੱਖ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਜੀ, ਅਤੇ ਕੈਂਡੀਡੇਟ ਕੋਲ ਸਾਰੇ ਓਰੀਜਨਲ ਸਰਟੀਫਿਕੇਟ ਅਤੇ ਨਾਲ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਫੋਟੋ ਕਾਪੀ ਅਤੇ ਨਾਲ ਹੀ ਦੋ ਪਾਸਪੋਰਟ ਸਾਈਜ਼ ਦੀ ਬਿਲਕੁਲ ਤਾਜ਼ੀ ਤਾਜ਼ੀਆਂ ਫੋਟੋ ਕਾਪੀਆਂ ਫੋਟੋਜ਼ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀਆਂ ਨੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ। ਅਤੇ ਜਿਹੜੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਸੈਲਰੀ ਦਿੱਤੀ ਜਾਵੇਗੀ ਜੋ ਇੰਟਰਵਿਊ ਦੇ ਟਾਈਮ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਦਿੱਤੀ ਜਾਵੇਗੀ ਕਿੰਨੀ ਸੈਲਰੀ ਦਿੱਤੀ ਜਾਵੇਗੀ ਤੁਹਾਨੂੰ। ਅਤੇ ਦੋਸਤੋ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਪਹਿਲੀ ਮੈਂਸ਼ਨ ਕਰਤਾ ਕਿ ਨੋ TADA ਵਿਲ ਬੀ ਪੇਡ ਟੂ ਕੈਂਡੀਡੇਟਸ, ਐਂਡ ਕਿ ਟਰੈਵਲਿੰਗ ਅਲਾਉਂਸ ਵਗੈਰਾ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਖਰਚਾ ਪਾਣੀ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ ਜਾਵੇਗਾ, ਜਿਹਨਾਂ ਨੇ ਪਹਿਲੀ ਦੱਸਤਾ ਜੀ। ਅਤੇ ਔਲ ਰਾਈਟ ਟੂ ਕੈਂਸਲ ਪੋਸਟਪੋਨ ਦਾ ਇੰਟਰਵਿਊ ਆਰ ਰਿਵਰਸ ਵਿਦ ਦਾ ਸੈਕਰਟਰੀ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਕਮੇਟੀ ਸ਼੍ਰੀ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਵਿਖੇ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਜੀ ਇਹ। ਅਤੇ ਜਿਹੜੀ ਮੰਨ ਕੇ ਚਲੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਕੈਂਸਲ ਵਗੈਰਾ ਜਾਂ ਪੋਸਟਪੋਨ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਵੀ ਥੋੜ੍ਹੀ ਮੋਟੀ ਕੋਈ ਦਿੱਕਤ ਆਉਂਦੀ ਆ, ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਵੈਬਸਾਈਟ ਵਗੈਰਾ ਦੇ ਉੱਪਰ ਜਾ ਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਏਗਾ ਜੀ। ਇਹੀ ਕੁਛ ਸੀ ਅੱਜ ਦੀ ਵੀਡੀਓ ਵਾਸਤੇ। ਅਤੇ ਦੋਸਤੋ ਸਾਡੇ ਯੂਟਿਊਬ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰ ਲਿਓ ਜੀ, ਤਾਂ ਜੋ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਗੇ ਜਿਹੜੀ ਭਰਤੀ ਆਵੇ ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਇਮੀਡੀਏਟ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲ ਸਕੇ ਜੀ। ਹਾਂਜੀ, ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਜੀ ਤੁਹਾਡਾ ਤੁਹਾਡੇ ਆਪਣੀ ਯੂਟਿਊਬ ਚੈਨਲ ਜੋਬ ਅਲਰਟਸ ਬਾਰ ਜਿੱਦ ਦੇ ਉੱਪਰ। ਦੋਸਤੋ ਜੇਕਰ ਚੈਨਲ 'ਤੇ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਵਿਜ਼ਿਟ ਕੀਤਾ, ਸਾਡੇ ਯੂਟਿਊਬ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰ ਲਿਓ ਜੀ, ਅਤੇ ਨਾਲ ਹੀ ਬੈੱਲ ਆਈਕਨ ਨੂੰ ਵੀ ਦੱਬ ਲਿਓ ਜੀ, ਤਾਂ ਜੋ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਿੱਕੀ ਮੋਟੀ ਭਰਤੀ ਦੀ ਅਪਡੇਟ ਆਵੇ ਜਾਂ ਫਿਰ ਕੋਈ ਰਿਜ਼ਲਟ ਆਵੇ ਉਹਦੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਸਮੇਂ ਸਿਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲ ਸਕੇ। ਦੋਸਤੋ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਵੀਡੀਓ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜੀ। ਜੀ ਦੋਸਤੋ ਅੱਜ ਦੀ ਭਰਤੀ ਬਾਰੇ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ ਜੀ। ਵਾਕਿਨ ਇੰਟਰਵਿਊ ਹੈ ਜੀ, ਇਹਦਾ ਕੋਈ ਵੀ ਇਗਜ਼ਾਮ ਵਗੈਰਾ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗਾ, ਸਿੱਧੀ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਇੰਟਰਵਿਊ ਬੇਸਡ ਦੇ ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਸਿਲੈਕਸ਼ਨ ਹੋਣੀ ਆ ਜੀ, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਕਮੇਟੀ ਸ਼੍ਰੀ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਦੇ ਇੰਟਰਨੈਟ ਵਿਭਾਗ ਲਈ ਹੇਠ ਲਿਖੇ ਸਟਾਫ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ ਜੀ। ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਪੋਸਟਾਂ ਨੇ ਜੀ, ਦੋ ਪੋਸਟਾਂ ਨੇ ਜੀ, ਪਹਿਲੀ ਸਿਸਟਮ ਐਡਮਿਨਿਸਟ੍ਰੇਟਰ ਦੀ ਪੋਸਟ ਹੈ ਅਤੇ ਦੂਜੀ ਕੰਪਿਊਟਰ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮਰ ਦੀ ਪੋਸਟ ਹੈ। ਦੋਨਾਂ ਜਿਹੜੀ ਪੋਸਟਾਂ ਨੇ ਜੀ, ਟੋਟਲ ਨੰਬਰ ਆਫ ਵੈਕੈਂਸੀ 2 ਬਣਦੀ ਨੇ ਜੀ। ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਪਹਿਲੀ ਮੈਂਸ਼ਨ ਕੀਤਾ ਕਿ ਉਮੀਦਵਾਰ ਅੰਮ੍ਰਿਤਧਾਰੀ ਗੁਰਸਿੱਖ ਹੋਵੇ, ਚਾਹਵਨ ਉਮੀਦਵਾਰ ਆਪਣੇ ਅਸਲ ਦਸਤਾਵੇਜ਼ ਫੋਟੋ ਸਮੇਤ ਫੋਟੋ ਕਾਪੀ ਲੈ ਕੇ ਮਿਤੀ 26/8/2022 ਨੂੰ ਸਵੇਰੇ 11 ਵਜੇ ਦਫ਼ਤਰ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਕਮੇਟੀ ਸ਼੍ਰੀ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਵਿਖੇ ਇੰਟਰਵਿਊ ਲਈ ਪੁੱਜਣ। ਵਧੇਰੇ ਜਾਣਕਾਰੀ ਲਈ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਵੈਬਸਾਈਟ 'ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਜਾਣਕਾਰੀ ਲੈ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਦੋਸਤੋ ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਵਿਅਕਤੀ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਕੈਂਡੀਡੇਟ ਇਸ ਪੋਸਟ ਨੂੰ ਭਰਨ ਵਾਸਤੇ ਇੱਛਾ ਰੱਖਦਾ ਜੀ, ਤਾਂ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੀ ਜਿਹੜੀ ਹਦਾਇਤ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਦੀ, ਜਿਹੜਾ ਉਮੀਦਵਾਰ ਆ ਜੀ ਅੰਮ੍ਰਿਤਧਾਰੀ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਜੀ, ਗੁਰਸਿੱਖ ਹੋਵੇ। ਇਹ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਜਿਹੜੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਹਦਾਇਤ ਹੈ ਜੀ। ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਦੋਸਤੋ ਜੇਕਰ ਗੱਲ ਕਰ ਲਈਏ ਆਪਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਐਲੀਜੀਬਿਲਟੀ ਜਾਂ ਫਿਰ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਕੁਆਲੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਦੀ, ਤਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਜੀ, ਜੋ ਕਿ ਪਹਿਲੀ ਪੋਸਟ ਸੀ ਆਪਣੀ ਸਿਸਟਮ ਐਡਮਿਨਿਸਟ੍ਰੇਟਰ ਦੀ, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕੁਆਲੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਰੱਖੀ ਜੀ, ਫਸਟ ਕਲਾਸ ਪਾਸ, ਐਮਟੈਕ, ਬੀਟੈਕ, MSc, MCA ਡਿਗਰੀ ਇਨ ਕੰਪਿਊਟਰ ਸਾਇੰਸ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਟੈਕਨੋਲੋਜੀ ਦੇ ਅੰਡਰ ਕਰੀ ਆ ਤੁਸੀਂ, ਅਤੇ ਨਾਲ ਹੀ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਹੈ ਜੀ IT ਸਿਸਟਮ ਵਿੱਚ, ਇਨਕਲੂਡਿਡ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ ਐਂਡ ਐਡਮਿਨਿਸਟ੍ਰੇਸ਼ਨ ਆਫ ਲਾਈਨਕਸ ਜਾਂ ਫਿਰ ਵਿੰਡੋ ਬੇਸਡ ਸਰਵਿਸ ਲੋਕਲੀ ਐਜ ਵੈਲ ਐਪ ਰਿਮੋਟਲੀ ਕਲਾਊਡ ਐਂਡ ਨੌਲੇਜ ਆਫ ਕੰਪਿਊਟਰ ਨੈਟਵਰਕ ਮੈਨੇਜਮੈਂਟ। ਅਗਰ ਜੇ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਦਾ ਤੁਹਾਡਾ ਕੋਈ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਹੈਗਾ, ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਪੋਸਟ ਨੂੰ ਭਰਨ ਵਾਸਤੇ ਐਲੀਜੀਬਲ ਹੋ ਜੀ। ਪਹਿਲੀ ਹਦਾਇਤ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਤੀ ਸੀ ਮੈਨੇ। ਅਤੇ ਜਿਹੜੀ ਦੂਜੀ ਪੋਸਟ ਹੈ ਜੀ ਕੰਪਿਊਟਰ ਓਪਰੇਟਰ ਦੀ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਬੀਟੈਕ, MSc, MCA ਡਿਗਰੀ ਇਨ ਕੰਪਿਊਟਰ ਸਾਇੰਸ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਟੈਕਨੋਲੋਜੀ ਦੇ ਅੰਡਰ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਕੀਤੀ ਹੈ ਜੀ ਫਸਟ ਕਲਾਸ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਪੋਸਟ ਨੂੰ ਭਰਨ ਵਾਸਤੇ ਐਲੀਜੀਬਲ ਹੋ ਜੀ। ਅਤੇ ਨਾਲ ਹੀ ਕੁਛ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਹੈ ਜੀ, ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਤੁਸੀਂ ਪੜ੍ਹ ਲਿਓ, ਨੌਲੇਜ ਆਫ HTML, CSS, JavaScript, ਨੈੱਟ, ASP, ਨੈੱਟ ਵਗੈਰਾ ਦੀ ਅਗਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨੌਲੇਜ ਵਗੈਰਾ ਹੈਗੀ ਆ, ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਪੋਸਟ ਨੂੰ ਭਰਨ ਵਾਸਤੇ ਐਲੀਜੀਬਲ ਹੋ ਜੀ। ਵਧੀਆ ਸੈਲਰੀ ਹੈ ਜੀ, ਸੈਲਰੀ ਕੋਈ ਘੱਟ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ, ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਸੈਲਰੀ ਹੈਗੀ। ਅਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿਹੜੇ ਕੈਂਡੀਡੇਟ ਨੇ ਭਰਨਾ ਜੀ ਇਸ ਫੋਰਮ ਨੂੰ, ਤਾਂ ਉਹ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਅੰਮ੍ਰਿਤਧਾਰੀ ਗੁਰਸਿੱਖ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਜੀ, ਅਤੇ ਕੈਂਡੀਡੇਟ ਕੋਲ ਸਾਰੇ ਓਰੀਜਨਲ ਸਰਟੀਫਿਕੇਟ ਅਤੇ ਨਾਲ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਫੋਟੋ ਕਾਪੀ ਅਤੇ ਨਾਲ ਹੀ ਦੋ ਪਾਸਪੋਰਟ ਸਾਈਜ਼ ਦੀ ਬਿਲਕੁਲ ਤਾਜ਼ੀ ਤਾਜ਼ੀਆਂ ਫੋਟੋ ਕਾਪੀਆਂ ਫੋਟੋਜ਼ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀਆਂ ਨੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ। ਅਤੇ ਜਿਹੜੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਸੈਲਰੀ ਦਿੱਤੀ ਜਾਵੇਗੀ ਜੋ ਇੰਟਰਵਿਊ ਦੇ ਟਾਈਮ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਦਿੱਤੀ ਜਾਵੇਗੀ ਕਿੰਨੀ ਸੈਲਰੀ ਦਿੱਤੀ ਜਾਵੇਗੀ ਤੁਹਾਨੂੰ। ਅਤੇ ਦੋਸਤੋ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਪਹਿਲੀ ਮੈਂਸ਼ਨ ਕਰਤਾ ਕਿ ਨੋ TADA ਵਿਲ ਬੀ ਪੇਡ ਟੂ ਕੈਂਡੀਡੇਟਸ, ਐਂਡ ਕਿ ਟਰੈਵਲਿੰਗ
अलाउंस वगैरह जिहड़ा तुहानू खर्चा पानी नहीं दिता जाएगा जिन्हें पहले दसता जी ਅਤੇ ਆਲ ਰਾਈਟ ਟੂ ਕੈਂਸਲ ਪੋਸਟਪੋਨ ਦਾ ਇੰਟਰਵਿਊ ਆਰ ਰਿਵਰਸ ਵਿਦ ਦਾ ਸੈਕਟਰੀ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਕਮੇਟੀ ਸ਼੍ਰੀ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਵਿਖੇ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਜੀ ਇਹ ਅਤੇ ਜਿਹੜੀ ਮੰਨ ਕੇ ਚਲੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਕੈਂਸਲ ਵਗੈਰਾ ਜਾਂ ਪੋਸਟਪੋਨ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਵੀ ਥੋੜ੍ਹੀ ਮੋਟੀ ਕੋਈ ਦਿੱਕਤ ਆਉਂਦੀ ਆ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਵੈਬਸਾਈਟ ਵਗੈਰਾ ਦੇ ਉੱਪਰ ਜਾ ਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਏਗਾ ਜੀ ਇਹੀ ਕੁਛ ਸੀ ਅੱਜ ਦੀ ਵੀਡੀਓ ਵਾਸਤੇ ਅਤੇ ਦੋਸਤੋ ਸਾਡੇ ਯੂਟਿਊਬ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰ ਲਿਓ ਜੀ ਤਾਂ ਜੋ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਗੇ ਜਿਹੜੀ ਭਰਤੀ ਆਵੇ ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਇਮੀਡੀਏਟ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲ ਸਕੇ ਜੀ।